प्यारे बच्चों देखो, वेनिला आइसक्रीम। वेनिला आइसक्रीम को हिंदी में वनीला आइसक्रीम कहते हैं। ये मीठी और क्रीमी होती है। ये है वनीला आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, चॉकलेट आइसक्रीम। चॉकलेट आइसक्रीम को हिंदी में चॉकलेट आइसक्रीम कहते हैं। ये बच्चों की पसंदीदा होती है। ये है चॉकलेट आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम। स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम को हिंदी में स्ट्रॉबेरी आइसक्रीम कहते हैं। ये गुलाबी और स्वादिष्ट होती है। आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, मैंगो आइसक्रीम। मैंगो आइसक्रीम को हिंदी में आम आइसक्रीम कहते हैं। ये मीठी और ठंडी होती है। आम आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, बटर स्कॉच आइसक्रीम। बटर स्कॉच आइसक्रीम को हिंदी में बटर स्कॉच आइसक्रीम कहते हैं। इसका स्वाद बहुत मजेदार होता है। ये है बटर स्कॉच आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, कुल्फी। कुल्फी को हिंदी में कुल्फी कहते हैं। यह पारंपरिक भारतीय आइसक्रीम ये है। है कुल्फी। प्यारे बच्चों देखो, कसाटा आइसक्रीम। कसाटा आइसक्रीम को हिंदी में कसाटा आइसक्रीम कहते हैं। ये रंग बिरंगी होती है। ये है कसाटा आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, कोन आइसक्रीम। कोन आइसक्रीम को हिंदी में कोन आइसक्रीम कहते हैं। इसे कोन में खाया जाता है। ये है कोन आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, कप आइसक्रीम। कप आइसक्रीम को हिंदी में कप आइसक्रीम कहते हैं। यह कप में मिलती है। ये है कप आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, चोको चिप आइसक्रीम। चोको चिप आइसक्रीम को हिंदी में चोको चिप आइसक्रीम कहते हैं। इसमें चॉकलेट के टुकड़े होते हैं। ये है चोको चिप आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, ब्लैक करंट आइसक्रीम। ब्लैक करंट आइसक्रीम को हिंदी में ब्लैक करंट आइसक्रीम कहते हैं। इसका स्वाद अलग होता है। आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, पिस्ता आइसक्रीम। पिस्ता आइसक्रीम को हिंदी में पिस्ता आइसक्रीम कहते हैं। ये ड्राई फ्रूट से बनी होती है। पिस्ता आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, केसर आइसक्रीम। केसर आइसक्रीम को हिंदी में केसर आइसक्रीम कहते हैं। इसमें केसर की खुशबू होती है। केसर आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, कॉफी आइसक्रीम। कॉफी आइसक्रीम को हिंदी में कॉफी आइसक्रीम कहते हैं। ये हल्का कड़वा मीठा होता है। ये है कॉफी आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, ऑरेंज आइसक्रीम। ऑरेंज आइसक्रीम को हिंदी में ऑरेंज आइसक्रीम कहते हैं। इसमें संतरे का स्वाद होता है। ये है ऑरेंज आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, पाइनएप्पल आइसक्रीम। पाइनएप्पल आइसक्रीम को हिंदी में अनानास आइसक्रीम कहते हैं। ये खट्टा मीठा होता है। ये है अनानास आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, ब्लूबेरी आइसक्रीम। ब्लूबेरी आइसक्रीम को हिंदी में ब्लूबेरी आइसक्रीम कहते हैं। यह बहुत स्वादिष्ट होती है। ये है ब्लूबेरी आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, रेनबो आइसक्रीम। रेनबो आइसक्रीम को हिंदी में रेनबो आइसक्रीम कहते हैं। यह रंग बिरंगी होती है। ये है रेनबो आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, सॉफ्टी आइसक्रीम। सॉफ्टी आइसक्रीम को हिंदी में सॉफ्टी आइसक्रीम कहते हैं। यह मुलायम और क्रीमी होती है। ये है सॉफ्टी आइसक्रीम। प्यारे बच्चों देखो, स्टिक आइसक्रीम। स्टिक आइसक्रीम को हिंदी में स्टिक आइसक्रीम कहते हैं। यह स्टिक पर मिलती है। ये है स्टिक आइसक्रीम। बच्चों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।